हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी आप दोस्तों। भी मैं ट्रेन पर ऑन बोर्ड हूँ 02925 बांद्रा अमृतसर पश्चिम कोविड-19। दोस्तों अभी मैं अपना साहनेवाल रेलवे स्टेशन स्किप होता हुआ दिखाऊंगा दोस्तों। और जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, और दोस्तों सामने वो वाला ट्रैक अपना अम्बाला की तरफ जा रहा है। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था दोस्तों, वाया दोराहा रेलवे स्टेशन, चामा पहल, खन्ना, दोराहा, रायपुरा जंक्शन, सरंद जंक्शन होकर अम्बाला जंक्शन कैंट की तरफ जाता है दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं। और दोस्तों जब ट्रैक भी देख सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों ये वाली ट्रेन अपना श्री साहनेवाल रेलवे स्टेशन की इसलिए स्लो स्किप कर रही है क्योंकि इस ट्रेन ने दोस्तों अपना ट्रैक चेंज किया है दोस्तों। और दोस्तों इस साइड आप देख सकते हैं दोस्तों, ये वाला दोस्तों अपना घुस ट्रेनों के लिए बना हुआ है, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं। और दोस्तों अब इस साइड से व्यू देखिए दोस्तों। और God bless you all.